अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं मोस्ट कॉमन यूज वाला कार्ड GTX 1660 सुपर। ये हमारे पास MSI वेंटस कार्ड है, ड्यूल फैन बैक रेटेड और विद बॉक्स कार्ड है, सील कार्ड है, ओवरऑल कंडीशन 10 ऑफ 10 है। इस कार्ड की डिस्प्ले की बात करते चलें तो इसमें 3 DP और एक HDMI पोर्ट होती है, ड्यूल फैन है, बैक रेटेड है, जेन्युइन सील कार्ड है, विद बॉक्स है, स्लाइडली यूज है कार्ड। और 6GB DDR6 192 बिट का कार्ड होता है। इस पर फायदा गेमिंग और सॉफ्टवेयर काम कर सकते हैं। प्राइस के वाले से बात करते चले तो मार्केट में जो इस मॉडल जो करंट की प्राइस है तकरीबन 52 से 55,000 चल रही है, लेकिन हम अपने कस्टमर के लिए ऑफर करें 50,000 में। ये विद बॉक्स कार्ड है, 3 मंथ्स लोकल वारंटी के साथ 50,000 में कार्ड मिल जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी ऑल पाकिस्तान अवेलेबल है।